ये टोयोटा 1300 सीसी है। इसका हमने ये सेंसर चेंज करना है। इसका कंप्रेसर चेक किया है, इसने कार्बन नहीं छोड़ी। अब ये 0 मीटर ओरिजिनल सेंसर है, हमने न्यू लिया है, ये इसमें इंस्टॉल करेंगे इंशाल्लाह। यूएसए गैस है जो इस गाड़ी में हमने रिफ़िल की है। टोयोटा में इसका सेंसर ख़राब था, कंप्रेसर का सेंसर हमने चेंज किया है इस कंप्रेसर का। ठीक है, ये देख रहे हैं आप, इसकी टर्न पे पैप पे देखें कि जिस कितना ज़बरदस्त रिजल्ट है। और इसका प्रेशर चेक करें 30 पे। और इसका जो वाला शीशा है ये देखो बिल्कुल नीट एंड क्लीन है, साफ़ है। ठीक हो गया। इस कंप्रेसर ने कार्बन नहीं छोड़ी हुई थी। ये देखें, इसकी टर्न चेक करें पाइप पे ऊपर, ज़बरदस्त रिजल्ट है। यूएसए